गुड मॉर्निंग क्लास फाइव स्टूडेंट्स एंड पेरेंट्स, वेलकम टू द बैकस क्लास। दिस इज द वेरी फर्स्ट क्लास ऑफ योर बैकस बाय योर टीचर। टुडे इज 21st July 2020 एंड द डे इज ट्यूजडे। फर्स्ट वी विल रिव्यू अबाउट बैकस, इट्स हिस्ट्री। सो लेट अस स्टार्ट। एज यू ऑल नो, इन द प्रीवियस क्लास आई हैव टॉट यू दैट बैकस इज अ ह्यूमन कैलकुलेटर एंड इट्स अ ब्रेन डेवलपमेंट एक्टिविटी। इट्स डिराइव्ड फ्रॉम ग्रीक वर्ड अबैक्स, इट्स मीनिंग इज पेबल्स। दैट्स वाई यू सी lots beats in your abacus scale. The person who uses it, like you use abacus, I use abacus, we will be called abacist. And it's a basically Japanese concept known as soroban, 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 but adopted by Chinese people has evolved it, modified it and then made it famous, and they call it swanpan, swanpan, swanpan. So far we have studied about small friend formula and big friend formula. I will really like to review it. Before that, how to use abacus. First, I wish to show you the your student's abacus scale. Okay, this is your student's abacus scale. And where to place abacus? Always place abacus on a flat surface. How to hold abacus? I will show you right now here how to hold your abacus. See. You hold your abacus with your left hand using your little finger, ring finger, up and thumb. Only these three fingers will hold your abacus this way. And then how will you hold your pencil? If I take my pencil, I will not hold like this. I will hold it with my little ring and middle finger and keep my index and thumb free. Why? So as to move the beads up and down. Now, how to clear abacus? As you see, my abacus is not a cleared abacus. It is not showing the value of zero. So how to clear? Clear it with your right hand using these two fingers. Keep it around your answer line. I'm not explaining you the parts of abacus. You have done it. So this is your answer line, right? Unit bar. Just place your index and thumb around it and then move it at one go from right to left. So you will find this is cleared and the value of cleared abacus is zero. I will again show you, hold your abacus always with your left hand for clearing. Use these two fingers as you do it for everything and move it from the right hand side, move it around your answer line or unit bar at one go. It will be done. Now, how to move your beads? What are the fingers used for addition, subtraction? So for that, addition of lower beads is done. You see, addition of lower beads 1, 2, 3, 4 is done with thumb only. So the only role of thumb is to add the lower beads. Okay, these are lower beads. Value is 1 each. And this is your upper bead. The value is 5. This bead addition is done with index finger. Index finger. Also subtraction done with index finger. But once we have added the lower beads with our thumb, how to subtract the lower beads with your index? Bring it down. Clear? So these are some rules. So you have understood the only purpose of thumb is to add the lower beads this way. Clear? Now students, you look at this white dot. The purpose of white dot, it you might be facing some problems that your one rod broke away. So in that place, you can use the next dot. This dot means unit place, ones place. So this is your ones place. If I take this first unit dot, this shows ones place. Next is your tens, next 100 and so on, 1000, 10,000. So let us begin with your review of small friend, big friend. Now students, I have some questions for you. So let us do first. 6 minus 5, 3 gives you what? Let me show you. 6 minus 5, use your index, remove your upper bead. Now plus 3, 1, 2, 3, up with the thumb. So the answer is 4, right? Now I have one more question for you. That is 2 minus, I will begin again. 5 plus 2 minus 5. This is minus 5 plus 4. Can you do plus 4? No. In such situation, we will use small friend because we have small friend formula. Okay. So in that case, we will do small friend formula. So let us begin. Small friend formula. Small friend formula is
having small friend as 5. What are the numbers less than 5? 4, 3, 2, 1. So we have formulas of plus 4, plus 3, plus 2, plus 1, as well as minus 4, minus 3, minus 2, minus 1. Let's have a look. Remember, small friend formula always start with plus sign. Okay, so if I look at the plus 4 formula, which number on adding with 4 gives 5? Agar 4 ki ichha hai 5 banne ki, to usme main kya add karu? 1. So 1 will be its partner. Okay, we will begin the small friend formula with plus sign. Remember, if left hand side is your children, right hand side will be your parents. Agar children अच्छा काम करते हैं तो पेरेंट्स भी उनकी अप्रिशिएशन करते हैं, तारीफ करते हैं. सो अगर आप प्लस काम करोगे तो आपके पेरेंट्स भी प्लस हो जाएंगे. सो प्लस कौन होगा? पेरेंट. एंड हु इज द पेरेंट? 5. सो प्लस 5. एंड माइनस कौन होगा? माइनस होगा आपका पार्टनर. सो माइनस 1. क्यों? क्योंकि 4 प्लस 1 गिव्स यू 5. सिमिलरली प्लस 3 विल बी, स्मॉल फ्रेंड फॉर्मूला बिगिंस विद प्लस साइन. हु विल बी प्लस? बिकॉज चाइल्ड इज पॉजिटिव, पेरेंट विल बी पॉजिटिव. हु विल बी माइनस? Who is the partner of 3? 3 plus what is 5? 2. Similarly, 2 plus 5 minus 3 plus 1 plus 5 minus 4. This is how you did small friend formula. Similarly, your minus formulas. Minus formulas, agar aap dekhoge, so I will show you the book, page number 6. Okay, small friend formula we did for minus 4 is equals to, as we said, that small friend formula starts with plus sign. So plus sign. Now your child is negative, that means usne kuch galat kaam kara hai, that means parent bhi negative ho gaye. Negative honge agar 5, minus 5 hoga, to main to minus 5 se start nahi kar sakti hu. So who will start the formula? The partner will start the formula, kyunki partner opposite yahan pe sign hota hai. So minus 4 ka partner hai plus 1, minus 5. Minus 3 is equals to plus 2, the partner, and minus 5, the parent. Minus 2, plus 3, minus 5. Minus 1, plus 4, minus 5. These are the formulas you must understand. Now moving to the big friend formula. Big friend formula ki jarurat kyun padi? Kyunki chalo ek question karke dikhati hu main. Kyun padi? Now, I have a question. 3 plus 1, let me do 3 plus 1. प्लस 9, कैन आई डू प्लस 9? नॉट पॉसिबल, राइट? क्योंकि मेरे पास तो सिर्फ 5 ही है. सो प्लस 9 मैं कैसे करूँ? इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए वी हैव अ फॉर्मूला. लेट मी शो यू बिग फ्रेंड फार्मूला. हेयर द बिग फ्रेंड, आपने देखा होगा वी हैव स्मॉल फ्रेंड फार्मूला फॉर 4, 3, 2, 1 ओनली. बाकी नंबर क्या है? 5, 6, 7, 8, 9, 10 कहाँ है, राइट? सो हेयर द बिग फ्रेंड इज योर 10. एंड वट आर द नंबर्स लेस देन 10? दे आर 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Small friend formula starts with plus sign. Big friend formula starts with minus sign. Who are the partners? देखो, 9 को 10 बनने के लिए किसकी हेल्प लेनी पड़ेगी? 1 की. So, 9 and 1 are the partners. Who is the big friend of 8? 2. Big friend किसी नंबर का वो नंबर होता है जो मिला के उसको 10 दे देगा. Right? 6 plus what is 10? 4. So, 4 is the big friend of 6. 5? 5 is the big friend. Who is the big friend of 4? 4 plus what is 10? Ask your mind. 6. So 6 is the big friend of 4. 3 ka big friend kaun hai? 7. Kyunki 7 plus 3 10 deta hai. 2 ka big friend? 8. 1 ka big friend? 9. Okay. So kya karenge? We will begin with, jaise I am just showing you the plus 1. So plus 9 equals to, begin with minus sign. Child positive hai. पेरेंट भी पॉजिटिव है, तो ये माइनस कौन स्टार्ट करेगा? उसका पार्टनर. सो माइनस 1 प्लस 10, प्लस 8 विल बी माइनस 2 प्लस 10, प्लस 7 माइनस 3 प्लस 10, एंड सो ऑन. यू कैन अगेन लुक एट योर सेम पेज बिग फ्रेंड फार्मूला. वी हैव प्लस 9, 8, 7, 6, सो ऑन टिल प्लस 1. वी ऑल्सो हैव माइनस फॉर्मूलेज फॉर बिग फ्रेंड. ठीक है, कैसे होगा वो? माइनस 9, इफ द चाइल्ड इज नेगेटिव, पेरेंट इज नेगेटिव. पेरेंट नेगेटिव है, बिग फ्रेंड माइनस से स्टार्ट होता है, तो बिग फ्रेंड यहाँ पे पेरेंट से स्टार्ट होगा. ठीक है, प्लस 1. सो दीज फॉर्मुलेज आर यूज इन योर प्रीवियस क्लास, क्लास 4. दिस टाइम आई विल टीच यू अ न्यू फॉर्मूला. सो क्वेश्चन इज 5 प्लस 8 प्लस 2.
5 + 8. Can you do +8 here? I cannot do. So what to do? I have to use big friend formula. So big friend formula says +8 is -2 + 10. Can I do -2? यहाँ पे -2 मैं कर सकती हूँ. -2 करने के लिए मुझे स्मॉल फ्रेंड फॉर्मूला के पास जाना पड़ेगा क्योंकि उसके पास है -2. राइट, -2 करने के लिए क्या करेंगे? +3 - 5. राइट, दिस इज हाउ वी डू. सो कॉम्बिनेशन फॉर्मूला के मिक्सचर को देखते हैं. सो नाउ वी विल लुक एट द कॉम्बिनेशन फॉर्मूला. व्हाट इज कॉम्बिनेशन फॉर्मूला? कॉम्बिनेशन जिस तरीके से नाम से पता चल रहा है मिक्सचर है, वो स्मॉल एंड बिग फ्रेंड फॉर्मूला का मिक्सचर है. इसकी क्या जरूरत पड़ी? इसकी इसलिए जरूरत पड़ी बिकॉज अगर हम देखेंगे 4, 3, 2, 1 हमारे पास डबल डबल फॉर्मूला है. 4, 3, 2, 1 स्मॉल फ्रेंड ऑल्सो बिग फ्रेंड ऑल्सो. बट हमारे पास 9, 8, 7, 6 का तो कोई फॉर्मूला ही नहीं है डबल डबल. जब हम एक फॉर्मूले से कर ना पाए तो दूसरा फॉर्मूला भी तो होना चाहिए ना, प्लान बी भी तो होना चाहिए. तो यहाँ पे हम कॉम्बिनेशन फॉर्मूला लिखेंगे. राइट, हमारे पास 8 कॉम्बिनेशन फॉर्मूला है. तो चलो स्टार्ट करते हैं. इसमें क्या रूल है? जैसे कि हमने सीखा स्मॉल फ्रेंड फॉर्मूला ऑलवेज स्टार्ट्स विद प्लस साइन, बिग फ्रेंड फॉर्मूला स्टार्ट्स विद माइनस साइन. कॉम्बिनेशन किससे स्टार्ट होगा? अलग से साइन लेंगे? नहीं, कॉम्बिनेशन ने क्या डिसाइड किया? कॉम्बिनेशन ने स्टार्ट किया अगर जो प्लस वाले होंगे वो प्लस से स्टार्ट होंगे, माइनस फॉर्मूले होंगे दे विल स्टार्ट विद माइनस सिंबल. ओके, सो लेट अस स्टार्ट. ये बने कैसे हैं? अगर आप देखोगे बेटा बिग फ्रेंड फॉर्मूला, अगर देखोगे +9 = -1 + 10. अगर हम -1 नहीं कर पा रहे हैं तो हम कहाँ जाएंगे? -1 के स्मॉल फ्रेंड में जाएंगे. स्मॉल फ्रेंड फॉर्मूला क्या होता है -1 का? -1 का होता है आपका +5, आपका फॉर्मूला होता है +4 - 5, क्योंकि यहाँ पे चाइल्ड नेगेटिव है, पेरेंट भी नेगेटिव है. सो ये फॉर्मूला है. तो क्या करेंगे? +9 करते वक्त अगर आप -1 नहीं कर पा रहे हो तो -1 के जगह यू विल अप्लाई द स्मॉल फ्रेंड फॉर्मूला. ठीक है, और उसके बाद ये जो +10 है इट विल कम डाउन +10. सो दिस इज द कॉम्बिनेशन फॉर्मूला ऑफ +9. इस तरीके से ये कॉम्बिनेशन फॉर्मूला बना है. ये कुछ एलियन फॉर्मूले नहीं है, ये दोनों के मिक्सचर है. चलो मैं एक और करवा देती हूँ. +7 का अगर बिग फ्रेंड फॉर्मूला हमने अप्लाई करना है सो इट इज -3 + 10. राइट, अब -3 आप अपने अबैकस में कर नहीं पा रहे हो, बीट्स को मूव नहीं कर पा रहे हो, तो -3 का आपको स्मॉल फ्रेंड फॉर्मूला लिखना पड़ेगा. -3 का फॉर्मूला है आपका +2 - 5, क्योंकि 3 का स्मॉल फ्रेंड है आपका 2, और अगर चाइल्ड नेगेटिव है तो पेरेंट, पेरेंट कौन है? 5, वो भी नेगेटिव होगा. तो यही फॉर्मूला ना, -3 = +2 - 5. इसके जगह तो हमने ये फॉर्मूला लिख दिया, बचा क्या? +10. सो दिस इज द फॉर्मूला ऑफ +7. अब अगर मैं माइनस का लूँ, -6 में लेना चाहती हूँ, मुझे -6 करना, तो -6 का फॉर्मूला क्या होता है मेरा? बिग फ्रेंड फॉर्मूला ऑफ -6 इज -10 + 4. अब -10 तो मेरा हो गया, बट +4 मैं किसी वजह से नहीं कर पा रही हूँ बैकस में. बीट्स कभी कभी ऐसा होता है हमारे पास +4 है ही नहीं. देन वट विल वी डू? -10 एज इट इज, एंड +4 के जगह क्या होगा? फॉर्मूला होगा आपका स्मॉल फ्रेंड. +4 का फॉर्मूला क्या होता है? +5 - 1. सो इसी तरीके से हमारे पास फॉर्मूले हैं. आप अगर देखोगे ना, यू विल लुक एट द सेम पेज, यू हैव बीन गिवन कॉम्बिनेशन फॉर्मूला. देखो कॉम्बिनेशन फॉर्मूला -9 + 8 + 7 + 6 + 9 - -8 - 7 - 6. सो देर आर 8 कॉम्बिनेशन फॉर्मूला. और ये कॉम्बिनेशन फॉर्मूला, इसका एक चीज़ याद रखना कि सब्ट्रैक्शन फॉर्मूले जो होते हैं ना वो टेंस प्लेस से स्टार्ट होते हैं. देखो ये टेंस प्लेस है कि नहीं है, और जो एडिशन का था वो वंस प्लेस का हो रहा है. -3 - 4 - 9 - 7 ये सारे वंस प्लेस होते हैं. ठीक है, तो वी विल डू सम क्वेश्चंस सो एज टू मेक यू मोर अंडरस्टैंड. सो वी विल बिगिन विद योर 3A बुक. सी आई विल शो यू, दिस इज योर अबैकस सुपर किड्स लेवल 3A बुक, एंड दिस इज योर क्लास वर्क बुक. व्हाट इज योर होमवर्क बुक? होमवर्क बुक इज योर दिस अबैकस सुपर किड्स लेवल 3B. ओके, सो लेट अस बिगिन. दिस इज द फर्स्ट पेज ऑफ एक्सरसाइज. हियर इट इज रिटन बिग फ्रेंड फॉर्मूला प्रैक्टिस. ऑन द राइट हैंड साइड यू सी दीज स्टार्स ना, वट विल बी राइट इन द स्टार? वट +1 = 5? यू विल फिल इन द ब्लैंक्स. 4 + 1 = 5. 2 + what is 5? 2 + 3 = 5. सो वट आर यू फाइंडिंग? समटाइम्स यू आर फाइंडिंग द स्मॉल फ्रेंड्स, समटाइम्स यू आर फाइंडिंग द बिग फ्रेंड्स. तो बिग फ्रेंड्स कैसे पता चलता है? 3 में क्या ऐड करूँ कि 10 हो जाए? 3 + 7. सो 3 और 7 आपके बिग फ्रेंड्स हैं. वट शुड बी एडेड टू 2 टू गेट 5? 3.
सो 2 and 3 आर द स्मॉल फ्रेंड्स. तो इस तरीके से आपको ये स्टार्स वाले को भरना है. एंड द बॉक्सेस व्हाट आर यू गोइंग टू फिल इन दिस रेक्टेंगुलर बॉक्सेस इज योर बिग फ्रेंड फॉर्मूला. जैसे प्लस टू का फॉर्मूला है -8 + 10, +6 इज -4 + 10. हेयर वी हैव माइनस फॉर्मूलाज ऑफ बिग फ्रेंड. -9 इज इक्वल्स टू -10 + 1, -6 -10 + 4. सो दिस वे यू विल फिल. एंड इफ आई गो टू द नेक्स्ट पेज, जस्ट अ मिनट, दे जस्ट वॉन्ट टू शो यू हाउ कॉम्बिनेशन फॉर्मूलाज आर डिराइव्ड, कैसे बने हैं, जो मैंने अभी आपको एक्सप्लेन करा. ठीक है, ये दीज आर द फॉर्मूले. ठीक है, 8 फॉर्मूले आपको रिमेंबर होने चाहिए. नेक्स्ट, प्रैक्टिसिंग ऑफ मास्टर कॉम्प्लीमेंट्स. मास्टर कॉम्प्लीमेंट्स क्या होते हैं, यहाँ पे एक फॉर्मूला दे रखा है. सपोज आपको, मैं आपको एक दिखा रही हूँ और दूसरा आपको करके बता रही हूँ. ठीक है, +1 = +5 - 4, +10 = +50 - 40, 2 times they are practicing. Similarly, +2 = +5 - 3, so +20 = +50 - 30. Same way you will write here, 2 times practice कर रही है. If you will look at down, this is 10 complements, मतलब big friend formula. -1 = -10 + 9. सो -10 का फॉर्मूला क्या होगा, इन सब के पीछे 0 0 लग जाएगा. -10 = -100 + 90. आई एम डूइंग नेक्स्ट फॉर यू, -2 = -10 + 8, राइट, बिग फ्रेंड फॉर्मूला. सो -20 का क्या बन जाएगा, -20 = -100 + 80, 2 times यू विल राइट. नेक्स्ट इज योर कॉम्बिनेशन. कॉम्बिनेशन है +6 = +1 - 5 + 10, सो +60 विल बी +10 - 50 + 100. इसमें आपको क्या सोचना है, आपको बिग फ्रेंड के बारे में सोचना है. और बिग फ्रेंड का जो नंबर है +7 का क्या होता है, +7 का होता है -3 + 10. और -3 का स्मॉल फ्रेंड फॉर्मूला ज्वाइन कर देना है, वो होता है -3 का +2 - 5. इस तरीके से आपको जल्दी याद हो जाएगा ये. सो +7 का क्या बनेगा मास्टर फॉर्मूला, +70 = +20 - 50 + 100. सो हमने क्या करा, सबके पीछे एक एक जीरो लगा दिया, हमें फॉर्मूला नया मिल गया. ठीक है, वो 2 बार प्रैक्टिस करा हमने. नाउ आई विल टेक योर पेज नंबर 10 वेयर वी हैव +9 प्रैक्टिस. यहाँ पे आपको सारे फॉर्मूले एक साथ नहीं होंगे, आपको यहाँ पे क्या करना है, फॉर्मुलेस यूज करने हैं, कॉम्बिनेशन फॉर्मुले. +9 से शुरू करते हैं. सो फर्स्ट ऑफ ऑल आई विल होल्ड माई बैकस प्रॉपरली एंड देन क्लियर द बैकस. विल डू 2 questions फॉर यू. ओके, लेट्स स्टार्ट. 6 + 9 + 9 + 1, दिस इज माई 6 + 9. +9 फॉर्मूला इज, कैन आई डू -1? +9 के लिए मैं बिग फ्रेंड फॉर्मूला अप्लाई कर सकती हूँ. लेट मी चेक, -1 + 10 कर सकती हूँ. अगेन +9, अब +9 के लिए मैं बिग फ्रेंड फॉर्मूला यूज कर सकती हूँ. क्या है वो, -1 + 10. सो -1 नहीं हो सकता, -1 के लिए स्मॉल फ्रेंड यूज करो. -1 का फॉर्मूला है +4 - 5 और +10. ठीक है, यहाँ पे हमने कॉम्बिनेशन फॉर्मूला यूज करा है. +1, कैन आई डू +1? +1 के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, स्मॉल फ्रेंड फॉर्मूला. +1 का फॉर्मूला है +5 - 4. आंसर इज 25. देख रहे हो आप. नेक्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट क्लियर इट. 9, दिस इज 9, +9 आई कैन नॉट डू. सो यूज द बिग फ्रेंड फॉर्मूला फर्स्ट. बिग फ्रेंड फॉर्मूला इज -1 + 10. देन अगेन दे हैव 7. 7 इज, वॉट इज इट, -3 + 10. -3 + 10. दे हैव 9. कैन आई डू 9? 9 का फॉर्मूला है -1 + 10. -1 तो मैं नहीं कर सकती. सो स्मॉल फ्रेंड फॉर्मूला यूज करो -1 का. -1 का है +4 - 5 एंड देन +10 तो करना ही है हमें. ठीक है, तो कॉम्बिनेशन फॉर्मूला हमने यहाँ यूज किया है. आंसर इज 34 आई हैव रिटन. सो डू इट योर सेल्फ, एंजॉय इट. और फॉर्मूला यहाँ पर लिखा हुआ है +9, अगर आप बिग फ्रेंड फॉर्मूला से नहीं कर सकते हो तो यहाँ पर फॉर्मूला लिखा है, इस फॉर्मूला को अप्लाई करके. नाउ अनदर पेज इज योर वर्क. हेयर वी आर अप्लाइंग +8 = +3 - 5 + 10. सो लेट अस डू, आई विल डू टू क्वेश्चन फॉर यू. 5 + 8, सो हेयर 5 + 8. +8 नॉट पॉसिबल, +8 के लिए हमें बिग फ्रेंड फॉर्मूला में जाना पड़ेगा, दैट इज -2
प्लस 10, माइनस 2 हो सकता है। माइनस 2 के लिए स्मॉल फ्रेंड के लिए जाओ, माइनस 2 फॉर्मूला इज प्लस 3 माइनस 5 और यहाँ पे प्लस 10, प्लस 3 माइनस 5 प्लस 10, तो हमने यहाँ पे अप्लाई किया। अगेन प्लस 8, प्लस 8 करना है आपने, प्लस 8 करो। प्लस 8 फॉर्मूला होता है आपका, बिग फ्रेंड फॉर्मूले के बारे में सोचो, प्लस 8 इज माइनस 2 प्लस 10 देन प्लस 2, आंसर इज 23। ओके, नेक्स्ट इज 7 प्लस 9, सो शो 7 इन द अबाकस स्केल। प्लस 9, प्लस 9 का फॉर्मूला होता है माइनस 1 प्लस 10। प्लस 8, प्लस 8 का फॉर्मूला होता है माइनस 2, माइनस 2 कर सकते हो, माइनस 2 नहीं कर सकते हो तो स्मॉल फ्रेंड फॉर्मूला माइनस 2 का, प्लस 3 माइनस 5 और फिर बिग कॉम्बिनेशन फॉर्मूला का प्लस 10। सो जब आप प्लस 8 में अप्लाई नहीं कर सकते हो बिग फ्रेंड फॉर्मूला, यू विल अप्लाई द कॉम्बिनेशन फॉर्मूला। तो हमने यहाँ पे तो कर लिया था 7, कर लिया 9, कर लिया 8, कर लिया प्लस 5, प्लस 5 ऐड करो तो आंसर इज 29। क्लियर? सो डू इट, अंडरस्टैंड इट, देन यूज़ द अबव फॉर्मूला। अगर कहीं अटकते हो, बिग फ्रेंड फॉर्मूला नहीं होता, तो फिर आप ये वाला कॉम्बिनेशन फॉर्मूला यूज़ करोगे। नाउ योर वर्क इज, स्टूडेंट्स, सो नाउ योर वर्क, क्लास वर्क इज, यू हैव टू डू पेज नंबर 7 to 11 इन SK. SK मीन सुपर किड्स लेवल 3A. दिस इज़ द बुक एंड देन होमवर्क इज डू पेज 7 to 11 इन सुपर किड्स लेवल 3B. This is the book. Okay, students, practice them, understand it, and then take care, students. Bye-bye.